हेलो एवरीवन, वेलकम टू मरीम्स किचन। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम आप लोगों के लिए बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से चिकन नगेट्स, जो कि बच्चों के बहुत ही फेवरेट होते हैं। आप बाज़ार से लेकर आते हैं, क्वालिटी भी इतनी अच्छी नहीं होती उन चीज़ों की। घर में बनाएं आप इनको बच्चों के लिए, लंच बॉक्सेस के लिए फ्रीज़ करके रखें आप इनको, तो ये बहुत ही इकोनॉमिकल आपको पड़ जाते हैं। तो चलिए हम जल्दी से चलते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। तो इसको बनाने के लिए मैं चिकन यूज़ कर रही हूँ बोनलेस। मेरे पास ये पूरा चिकन ब्रेस्ट है जो कि करीबन 1.5 पाउंड के करीब है। ये 1 किलो से थोड़ा कम है। साथ ही इसमें डालेंगे सोया सॉस, गार्लिक पाउडर, ब्लैक पेपर और चिकन पाउडर। अंडा जाएगा इसकी कोटिंग के लिए, मैदा जाएगा कोटिंग के लिए, ब्रेड क्रम्स हम चिकन के अंदर भी डालेंगे और कोटिंग के लिए भी यूज़ करेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले चिकन को ब्लेंड करते हैं। तो सबसे पहले जो हम हैं इसमें चिकन सारा ऐड करेंगे। इस तरह से इसमें हमारा चिकन चला जाएगा। चिकन को हम डाल के इसमें अच्छे से चॉप कर लेंगे। आप जब भी आप चिकन ले, चिकन का कीमा आप ला के उसको अच्छे से धो के तो आप उसको कर लें। तो आप देख सकते हैं कि कितनी जल्दी चिकन का कीमा जो है इसमें रेडी हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पूरा 1 कप जो है ब्रेड क्रम्स का डालूंगी। ये पूरा 1 कप इसमें ब्रेड क्रम्स का चला जाएगा। साथ ही हम इसमें चिकन पाउडर ऐड कर देंगे। काली मिर्चें मैं इसमें आधी काली मिर्च डाल रही हूँ, मुझे ये थोड़ी ज़्यादा लग रही है इसलिए मैं आधी डालूंगी। गार्लिक पाउडर मैं सारा डाल रही हूँ इसके अंदर, और सोया सॉस भी मैं इसमें डाल दूंगी। तो अब हमने इसको अच्छे से इसमें ब्लेंड करना है। नमक मैं इसमें नहीं ऐड करी क्योंकि चिकन पाउडर में नमक है, तो इसकी वजह से मैं इसमें नमक नहीं, ज़्यादा नमक इतना अच्छा भी नहीं लगता है इनमें, तो इसलिए मैं इसमें नमक बहुत कम ऐड कर रही हूँ। तो ये अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा नगेट्स का मिक्सचर जो है वो अच्छा सा रेडी हो गया है। तो चले अब हम इसको बोल में निकाल के आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा मिक्सचर था इसको मैंने बेकिंग शीट पे डाला है। बेकिंग शीट पे मैंने थोड़ा ऑयल स्प्रेड करके तो मैंने आटे को जो था मिक्सचर जो था हमारा, इसको मैंने अच्छे से ऐसे प्रेस कर दिया है। तो अब मैं बेलन लेके उस पर हमने ऑयल लगा के तो हम इसको ऐसे जैसे रोटी को हम बेलते हैं, तो हमने इसको सारी साइडों पर हम इसको इस तरह से स्प्रेड करने के लिए हम इसको बेल लेंगे, ताकि जो हमारा मिक्सचर है ये सारा सब साइडों पे अच्छे से, इससे ये होगा कि जो आपका मिक्सचर जो होगा ये हर साइज जगह पे इवनली स्प्रेड होगा। ये नहीं होगा कि किसी साइड पे कम है या किसी साइड पे ज़्यादा। तो इस तरह से हम इसको अच्छे से सारी साइडों पे, आप एजेस की फ़िक्र ना करें क्योंकि एजेस को हमने ट्रिम करना है, तो आप एजेस की फ़िक्र मत कीजिए कि एजेस इस तरह से बन रही हैं। एजेस को हम ट्रिम कर लेंगे उसमें। और अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा मिक्सचर है ये बहुत ही परफेक्टली रेडी हो गया है। तो चलें हम इसको काट के आपको दिखाते हैं। तब हम इसकी एजेस को ऐसे काटेंगे, इस तरह यूं हमने इसकी जिसको ऐसे काट लेना है। और ये मिक्सचर जो है ये आप दोबारा भी इसी तरह से इसको करके तो हम इसको यूज़ करेंगे। तो भी हम इसको फ़िलहाल के लिए हम इनको साइडों से हटा के रख लेंगे। आप चाहें तो आप इसको कटर से भी शेप बना लें इसकी, और चाहे तो आप इसको नाइफ़ के साथ भी इसकी शेप बना सकते हैं। मेरे पास एक स्टार शेप का कटर है जिसको मैं अभी इसके लिए यूज़ करूँगी। तो इस तरह से हम इसके स्टार्स बनाएंगे। तो मैं स्टार्स वाले नगेट्स बनाऊँगी। इस तरह से मैं सारे स्टार्स जो हैं ये काट लूँगी।
ये नगेट्स थोड़े ज़्यादा बड़े साइज़ के बनेंगे, आप चाहें तो आप इनको छोटे साइज़ में बना सकते हैं। मुझे ये कटर यूज़ करना था, इसकी वजह से मैं इस साइज़ में इनको बना रही हूँ। इस तरह तो ये आपके बिल्कुल ही KFC स्टाइल के नगेट्स बने हैं। तो इनको अब आपने ऐसे इसमें से निकाल के तो साइड पे रख ले। ये आप देख सकते हैं कि आपके स्टार वाले नगेट्स जो हैं ये रेडी हुए हैं। तो इसी तरह मैं ये सारे नगेट्स को निकाल के तो आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इस शीट को जो मैंने मिक्सचर पहले स्टार्स बनाए थे उसके बाद जो बचा था उसको मैंने दोबारा से ऐसे बेल के कट कर लिए। तो अब जो है मैं हार्ट शेप में भी बनाऊंगी। बच्चे अच्छा लगता है उनको, हार्ट स्टार्स ये सारी चीज़ें बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, तो उनको खिलाने में काफ़ी आसानी हो जाती है। तो चलें हम इसके हार्ट्स काट के रखते हैं। अच्छे से आपने इसको दबाना है ताकि ये अच्छा से सारी साइडों से अलहदा हो जाए। तो इसी तरह हम बाकी भी हार्ट्स काटेंगे। तो जिस तरह हमारे जो साइडों का जो मिक्सचर बचता जाएगा हम उसको इसी तरह से बेल के दोबारा से यूज़ करते रहेंगे। तो ये हमारे हार्ट्स बन जाएंगे यूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि ये मैंने सारे हार्ट सब इस तरह तैयार कर लिए हैं। तो इनको भी हम ट्रे में निकाल के रखते हैं और जो बाकी मिक्सचर है दोबारा से उसको बेलेंगे और उससे हम नई शेप तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि सब शेप्स को मैंने काट के और ये नगेट्स जो हैं ये रेडी कर लिए हैं। इनकी आप देख सकते हैं कि थिकनेस इतना मैंने इनको थिक रखा है। आपको मैं क्लोजली दिखाती हूँ, इतना इसको मैंने थिक रखा है। तो इसको मैंने थोड़ी देर के लिए काट के ठंडा होने के लिए फ्रीज़र में रख दिया था। उससे ये होगा कि जब हम इसको क्रम करेंगे तो ये इजी रहेगा, ब्रेक नहीं होगा हाथों में। तो इसकी वजह से मैंने इसको थोड़े टाइम के लिए ठंडा होने के लिए रखा है। तो चले अब सबसे पहले हम इसको अब इसकी ब्रेडिंग करते हैं। उसके लिए हमने नगेट को पहले हम मैदे में डिप करेंगे। मैदे में से डिप करके तो हम इसको एग में डालेंगे। इस तरह एग के लिए मैं एक फोर्क ले लेती हूँ। इसको हम इस तरह से एग में करके तो आपने मेक श्योर करना है कि सारा एक्सेस जो अंडा है वो निकल जाए और फिर आपने इसको जो है क्रम्स के अंदर डालना है। तो अब हम इसको इस तरह क्रम में डालेंगे और इस पे हम इस तरह से मेक श्योर करें कि सारी साइडों पे इसके क्रम जो है वो आ जाए इस तरह। तो ये हमने इसको इस तरह बना के रखना है। तो इसी तरह से मैं जितने भी हमारे नगेट्स हैं इनको मैं रेडी करके रखूँगी। मैं सबको फ्राई नहीं करूँगी, अभी कुछ को मैं फ्रीज़ कर दूँगी, लेकिन मैं आपको दिखाऊँगी जब मैं सबको ब्रेड कर लूँ तो फिर मैं आपको इनकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि सारे जो हमारे नगेट्स हैं इनको मैंने ऐसे ब्रेड करके रख लिया है। तो चले अब हम इनको फ्राई करने के लिए चलते हैं। तो नगेट्स के लिए मैंने ऑयल जो है वो गर्म होने के लिए रखा हुआ है। तो चले अब हम इनमें नगेट्स को फ्राई करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं जो हार्ट्स बनाए हैं मैं उनको फ्राई करूँगी इसके अंदर। तो मज़ेदार से हमारे जो हार्ट्स हैं ये जाएंगे इसके अंदर। साथ ही हम इसमें जो स्टार्स हैं वो डालेंगे। नगेट्स जो है ये इतना ज़्यादा टाइम नहीं लेते पकने में, ये जल्दी ही रेडी हो जाते हैं। इसमें हम एक और स्टार डालेंगे
और इसको हम लोग मीडियम टू हाई पे पकाएंगे इस तरह। अब हम इनको फ्लिप करते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे ये बने हैं, बाइंडिंग उनकी कितनी अच्छी है, बिल्कुल भी टूटे नहीं है, परफेक्टली ये हमने इनको शेप किया और ये बहुत ही अच्छे लग रहे हैं इस वक्त। तो चलें अब इसी तरह हम इनको निकाल लेंगे और फिर दूसरे नगेट्स इसमें ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे नगेट्स जो हैं ये रेडी हो गए हैं। मैंने आपको बताया था कि मैंने सारे नगेट्स जो है वो फ्राई नहीं कर रही हूँ। इसमें से कुछ नगेट्स जो है आप देख सकते हैं मैंने ऐसे ज़िपलॉक में डाल के रखे हैं, जिनको हम लोग बाद में फ्रीज़ कर लेंगे। आप इसी तरह से बना के अपने नगेट्स तो उनको आप फ्रीज़ करके रख लें और जब आपको चाहिए उस वक्त आप इसको बना सकते हैं। तो अब इन नगेट्स को टेस्ट करने के लिए मैं बुला रही हूँ अपनी 2 छोटी छोटी सी नीसेस को, क्योंकि किड्स मील है ये, बच्चों को बहुत फेवरेट है ये, तो वो आपको टेस्ट करके बताएंगे कि ये कैसा बना है। तो चले हम बुलाते हैं आबू को और सोना को, आ जाओ। तो अब ये हमें टेस्ट करके हेलो बोलो, से हाय। हेलो। ओके टेस्ट करो नगेट्स ट्राई करेगा आप। नगेट हाँ ले लो स्टार, यू वांट अ स्टार? या ओके पिक अ स्टार। ठीक। ओके टेस्ट करो, हाउ इज इट? यम्मी यम्मी। यू लाइक इट? या अबू आपको सुना, आपको कैसा लगा? यम्मी। एक और बाइट लो। अच्छा बना है? अबू आपको कैसा लगा? अच्छा बन अच्छा। यू लाइक इट? हाँ ए पापा अच्छा बना है। तो आपने देखा है कि बच्चे जो होते हैं मन के सच्चे होते हैं, तो उनको ये नगेट्स कितने ज़्यादा पसंद आए। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो जल्दी हम आपके साथ मिलेंगे एक बहुत ही मज़ेदार सी नई रेसिपी के साथ। टिल देन दुआओं में याद रखिए एंड कीप वॉचिंग।